हेलो दोस्तों, आपको अलग अलग आवाज चाहिए, इमोजी चाहिए, वीडियो में कॉमेडी चाहिए और आपको वीडियो हाई क्वालिटी के लिए चाहिए। आपको कहां से कॉमेडी अपलोड करना है ये पता नहीं है। जैसे आप अपलोड करते हैं तो कॉपीराइट मार देता है, लेकिन हम जहां से बताने वाले वहां से बिल्कुल कॉपीराइट नहीं मारेगा दोस्तों। इस टाइप का आवाज करेगा जिस टाइप का मेरा ये पोस्टर आ रहा है और आवाज कर रहा है दोस्तों। वीडियो में बने रहना, आपको लाइव आज दिखाने वाला है कहां से आपको अपलोड करना है और क्या क्या करना है। बिल्कुल कॉपीराइट नहीं मारेगा दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर देना। चलो वीडियो में बने रहो, चालू कर रहे हैं दोस्तों। हम आज आपको बहुत अच्छा चीज सिखाने वाला है। इमोजी कहां से लोड करना है जिससे कि आपकी कॉपीराइट नहीं आए। चलो पहले हम गूगल पे आते हैं और गूगल पे आपको लिखना है इमोजी। देख सकते हैं यहाँ मैं लिखा। अब इसके ऊपर क्या करना है, सर्च करना है दोस्तों। ठीक है, अब इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको आप देखो यहाँ से क्यों अलग अलग साउंड आएगा। ये बटन टिपने के बाद दोस्तों, और यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो, ये देखो, अलग अलग साउंड आएगा। ठीक है, देखा, फिर दूसरा दबता है, तीसरा दबता है, फिर दूसरा दब रहा है, ये दब दे, फिर ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। अलग ही लेवल का बंदा था भाई वीडियो में बने रहना। देखो देखो, ये देखो, ये देखो, सारे बटन को टिप रहा है मैंने। और यहाँ से देख सकते, ये आपको वीडियो में लगाना है। वीडियो में लगाने के बाद आपको कॉपीराइट आएगा ही नहीं। ठीक है, ये देखो, यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। ये देखो, ये देखो, अलग अलग तरीका का है, आपको जैसा भी चाहिए। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो, डिप्रेशन। देखो, नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। देखो देखो, वीडियो में बने डिप्रेशन। नहीं सारुण के यहाँ। A few moments. बकचोदी मत कर लौड़े। मगर लाडले। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली सुनो, सुनो। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली क्या दूं ना, दे रहे जिंदगी थे, भर याद सुनो। रखें ये बड़े। ये बटन जो है ना अलग अलग कलर की है और अलग अलग आपको आवाज मिलेगा। मुझे देखो, ये क्या? एक बार मिल जा बेटा। खत्म। रुको। देख सकते हैं अलग अलग कलर है, आपको सुना रोम रोम भाइयों। देखो, मतलब ये जो सुना, अरे अमेरिका कैसे कैसे बैगन। लड़की तुम यहाँ से आप अपलोड कर सकते हो। यहाँ के अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको बिल्कुल कॉपीराइट नहीं आने वाला है। मतलब ये बटन आपको गूगल से मिलेगा और गूगल से अपलोड कर सकते हो। ठीक है, ये आपको पूरी तरह से हम लाइव वीडियो आपको बना के दिखा दिया, जैसे आप सीख सकते हो, देख सकते हो। यहाँ से मुझे लोड करना, आपको बिल्कुल नहीं आएगा कॉपीराइट दोस्तों आपके वीडियो पे। ठीक है, और पूरी आपको वीडियो में और समझाने वाला, वीडियो में बने रहना। ठीक है, अलग अलग कलर की बटन आता है यहाँ पे, देख सकते हैं। ये देखो, वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। देखा, इससे तो बहुत निकल जाओ मेरे लोग। ये देखो, ये देखो, कारण नरेंद्र मोदी है। सुनो सुनो सुनो, अलग अलग कलर की है। चाचा देखा, अलग अलग कलर की आपको मिलेगा यहाँ दोस्तों। ठीक है,
यहाँ पे अलग अलग कलर मिलने वाला है। चलो और बताने वाला, अच्छी तरह से आपको समझाने वाला, ठीक है। वीडियो में बने रहना दोस्तों। जैसे आपको हम सिस्टम बताए, यहाँ से अगर आप अपलोड करते हैं दोस्तों, बिल्कुल आपकी कॉपीराइट नहीं आएगा और वीडियो की हाई क्वालिटी दिखेगा, क्योंकि आप जो टैग लगाते हैं, लिखते हैं, जो पोस्टर लगाता है वहां पे लगा देना, एकदम हाई क्वालिटी की वीडियो दिखेगा और वीडियो अच्छा खासा व्यूज लाएगा दोस्तों। यह बिल्कुल हम आसान तरीके से आपको समझा दिया और लाइव में दिखा दिया दोस्तों। और कोई वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में हमें बता देना दोस्तों। और वीडियो कैसा लगा है ये कमेंट में बताना, लाइक सब्सक्राइब करना, वीडियो दबा के शेयर करना दोस्तों। फिर मिलता है अगले वीडियो में।